पापा जी के लिए बहुत ही प्यारा सा सुपरहिट रिंगटोन लेकर आए हैं। जरा ध्यान से सुनिएगा। रिंगटोन अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए रिंगटोन को स्टार्ट करते हैं। आप कहाँ हैं? आपकी पापा जी का फ़ोन आया है, प्लीज़ पिक अप द कॉल। आपसे रिक्वेस्ट है कि जल्दी से फ़ोन रिसीव करें। आपकी प्यारे पापा जी का फ़ोन आया है, प्लीज़ पिक अप द कॉल। जल्दी से फ़ोन रिसीव करें, प्लीज़ पिक अप द कॉल। आपकी प्यारे पापा जी का फ़ोन आया है, प्लीज़ पिक अप द कॉल।